डियर स्टूडेंट, माई सेल्फ सुमित जैन, असिस्टेंट प्रोफेसर CSET डिपार्टमेंट SKTM इंदौर। आवर डिपार्टमेंट इज कंडक्टिंग वेबिनार। वेबिनार टॉपिक इज अवेयरनेस ऑफ COVID-19। कोरोना वायरस डिसीज डिस्कवर इन 2019। कोरोना वायरस आर अ वायरस डेट सर्कुलेट इन्फेक्टेड एनिमल देन स्प्रेड टू पीपल एंड देन स्प्रेड पर्सन टू पर्सन। दिस वायरस इज न्यू विद दे कम फ्रॉम one city in China. So many questions in your minds. What is the COVID-19? How does COVID-19 spread? What are the symptoms of COVID-19 and prevention from COVID-19? So in this webinar, clear so many questions. This webinar session is having two phases. First is show video. Second is online seminar. In first phase, in this video, two girls will give some precise information about the COVID-19. Let us see the video. Hello everyone, I am Prerna Lal from Mumbai and I am a student of class 4. Hello everyone, I am Dhruvichar from Indore. I am student of class 2nd in Chitran School North Campus. Today topic is awareness of COVID-19. As we all know that the entire world is currently battling against this pandemic COVID-19, so far more than 45,000 Indian population has been infected by this ghastly virus and more than 1,500 people have lost their lives. Our government has announced lockdown on 23rd of March to curb the spread of this disease. We are currently in the third phase of lockdown and the entire country is divided into three zones, red, orange and green. Now I am explaining this zone. Number 1, red zone. It is this hotspot area. The number of the positive cases is detected in this area and growth rates are high. Number 2. Orange zone. No cases are reported in the last 14 days. Number 3. Green zone. No cases are reported in the last 21 days. See zone details in India. Total district is in India is 736. Number 1. Red zone district is 170. Orange zone district is 207. Green zone district is 359. Given the situation, each one of us has a moral responsibility to follow certain guidelines which will drastically help in fighting this disease and flattening the curve. Let us all pledge to follow some basic precautions. Number 1. Avoid going outside of your house as much as possible. Number 2. Cover your nose and mouth with a mask while going out. Number 3. Often wash your hands with soap and water for at least 20 seconds, especially after going to the bathroom, before eating your food and after blowing your nose, coughing or sneezing. Number 4. Avoid touching your eyes, nose and mouth. Number 5. Clean and disinfect objects that are frequently used. Number 6. Avoid close contact with people who are sick. Maintain at least 3 feet distance between yourself and the person who is coughing or sneezing. Number 7. If you have fever, cough or any difficulties in breathing, seek medical attention immediately. Number 8. Avoid crowded places. Let's face this situation together and let us also pray for the people who are suffering from this deadly virus and for their speedy recovery. For health related queries, call 011-239-78046 and
toll free number is 1075. Install Arogya Setu app for government and private offices. I would also like to thank the doctors, nurses, scientists and the people who are giving regular services even in this tough time. Thank you. Bye-bye. Stay home. Thank you for listening to me. Stay safe and stay healthy. Jai Hind. Jai Hind. Thank you, Prerna Lad and Dhruvi Jain, for this information. Now second phase, the online seminar by Dr. Harsh Shalsa, a renowned gastroenterologist, super specialist, Apple Hospital, Indore. So I will call Dr. Harsh Shalsa to give the seminar of COVID-19. Hello all, I am Dr. Harshal Shah and I am consultant gastroenterologist at Apple Hospital Indore. आज मैं आपसे चर्चा करूंगा COVID-19 के बारे में, जो आज के समय की सबसे बड़ी समस्या है और इसकी वजह से हम सब एक बहुत ही मुश्किल दौर से गुजर रहे हैं। आज की चर्चा हम चार भागों में करेंगे। सबसे पहले COVID-19 के बारे में, दूसरा COVID-19 की स्टैटिस्टिक्स के बारे में, तीसरा COVID-19 से प्रिवेंशन के बारे में और चौथा हमारा टेक होम मैसेजेस क्या है। COVID-19 के बारे में WHO के डायरेक्टर जनरल का कहना है कि वी कैन नॉट से दिस लाउडली इनफ और क्लियरली इनफ और ऑफन इनफ दैट ऑल कंट्रीज कैन स्टिल चेंज द कोर्स ऑफ दिस पेंडेमिक। यानी यह उनका विश्वास है कि सारी कंट्रीज, सारी देश अगर चाहें तो इस पैंडेमिक का कोर्स बदल सकते हैं अपनी दृढ़ इच्छा शक्ति से। यह बात वो जोर से नहीं बोल सकते, साफ साफ नहीं बोल सकते और बहुत बार नहीं बोल सकते, बट यह अत्यंत विश्वास के साथ कह सकते हैं कि इस पैंडेमिक से बचना और इस पैंडेमिक का मुकाबला करना हम सबके बस की बात है। COVID-19 क्या है? COVID-19 इज एन इन्फेक्शियस डिजीज, एक संक्रमित बीमारी है, विच इज कॉज्ड बाय अ रिसेंटली फाउंड वायरस known as SARS-CoV-2, एक बहुत ही recently पाया गया एक वायरस है जिसका नाम है SARS-CoV-2 या फिर कोरोना वायरस। यह वायरस वुहान चाइना में दिसंबर 2019 में पाया गया था और इसके पहले इस वायरस के बारे में पूरी दुनिया में कोई भी जानकारी उपलब्ध नहीं थी। यह जो कोरोना वायरस नाम का पूरी प्रजाति है, इनकी शुरुआत, इनका जो कॉमन एंसेस्टर है वो 9th century BC में पाया गया था ऐसा माना जाता है। सम स्टडीज पब्लिश्ड इन 1990 स्पेसिफाइड द मोस्ट रीसेंट कॉमन, जो सबसे कॉमन रीसेंट एंसेस्टर्स हैं, दे आर बीटा कोरोना वायरस एट 3300 BC, डेल्टा कोरोना वायरस एट 3000 BC, गामा कोरोना वायरस एट 2800 BC एंड अल्फा कोरोना वायरस है 2400 BC। यानी यह सदियों पुराना वायरस मौजूद है, शायद हमारे पृथ्वी पे आने के भी बहुत पहले से। अब सबसे पहले बात करते हैं ये कोरोना वायरस क्या है। व्हाट इज द मोड ऑफ ट्रांसमिशन ऑफ COVID-19? यह स्प्रेड कैसे होता है? यह दो तरीके से स्प्रेड हो सकता है, थ्रू पीपल और थ्रू सर्फेसेस। Through people, this disease can spread from person to person through small droplets from the nose or the mouth when the infected person coughs or exhales. जब कोई संक्रमित व्यक्ति जोर से खांसता है या सांस छोड़ता है, उस वजह से यह एक आदमी से दूसरे आदमी में small droplets या फिर aerosolization के माध्यम से पहुंच सकती हैं। दूसरा संक्रमण का कारण है surfaces. These small droplets land on surfaces, which mean any person that touches those surfaces and then his eyes, nose or mouth can become infected. यानी जब यह छोटी-छोटी बूंदे कुछ surfaces, hard surfaces पे रुकती हैं, तो कोरोना वायरस इनमें लगभग 72 घंटे तक जीवित रहता है, जिस दौरान किसी व्यक्ति ने अगर उस surface को छुआ हो और उसके बाद अपना आँखें, नाक या चेहरा छुआ हो या फिर अपना मुंह छुआ हो, तो उसको भी यह संक्रमण हो सकता है। What about asymptomatic people? जिन लोगों को कोई लक्षण नहीं है, इसके बारे में यह माना गया है कि many people who are infected with COVID-19 show only mild symptoms, especially during the first stage of the disease.
यानी कि जब ये इनिशियल स्टेजेस में बीमारी रहती है तो जिन लोगों को इनका संक्रमण है वो सिर्फ माइल्ड सिम्टम्स यानी बहुत ही मामूली से लक्षण बताते हैं, जैसे कि मामूली सर्दी, खांसी, जुकाम, ऐसी चीजें, बट इस समय वो बहुत संक्रमण फैला सकते हैं। दस यू कैन स्टिल कैच द डिजीज फ्रॉम एन इन्फेक्टेड पर्सन हु ओनली हैज अ मेयर कफ एंड डज नॉट फील इल। चाहे कोई व्यक्ति बीमारी महसूस नहीं कर रहा हो बट फिर भी वह संक्रमण का एक प्रमुख कारण हो सकता है। What are the symptoms of COVID-19? COVID-19 के लक्षण क्या होते हैं? इसके प्रमुख चार लक्षण है, tiredness यानी अत्यंत फटीक, high fever यानी बहुत तेज बुखार, dry cough यानी सूखी खांसी और difficulty breathing यानी सांस लेने में परेशानी। Tiredness का मतलब है the body feels completely tired without energy। पूरे शरीर में एक तरह का सुस्ती और सुस्तपना रहता है, एनर्जी और एक्टिविटी करने की बिल्कुल इच्छा नहीं होती। हाई फीवर, द बॉडी टेम्परेचर कैन एक्सीड 37.3 और 99 डिग्री फ़ारेनहाइट। ड्राई कफ यानी सूखी खांसी, कॉन्स्टेंट कफिंग विदाउट एक्सपेलिंग एनी म्यूकस। एंड फोर्थ, डिफिकल्टी ब्रीदिंग यानी सांस लेने में परेशानी, ब्रीदिंग एक्चुअली फील्स मोर डिफिकल्ट। अगर आप में इन चारों लक्षण में से कोई भी लक्षण है तो आपको क्या करना चाहिए, वॉट टू डू इफ यू आर सिम्टोमेटिक। फर्स्ट स्टेप इज यू हैव सिम्टम्स और हैव बीन इन इन्फेक्टेड एरिया। चाहे आप में सिम्टम्स हो या फिर आप किसी उस एरिया में रहते हो जहां पर इनका इन्फेक्शन फैला हुआ हो, या फिर आप किसी के संपर्क में आए हो जिसमें इस तरह का संक्रमण पाया गया हो, ये स्टेप वन है कि इसको आप रिकग्नाइज करें कि आपको कोरोना वायरस हो सकता है। इसके बाद स्टेप टू, कॉल द डेजिग्नेटेड फोन नंबर ऑफ योर रीजन। हर शहर, हर गाँव और हर प्रदेश का अपना खुद का एक कोविड 19 हेल्पलाइन नंबर है जो बहुत इजीली आपको इंटरनेट पे या फिर व्हाट्सएप के माध्यम से प्राप्त हो जाएगा। इस पे आप फोन करके बता सकते हैं कि आपको ये लक्षण है, कि आप किसी व्यक्ति के संपर्क में आए हैं या फिर आप किसी ऐसे एरिया में हैं जहां पे इसका इन्फेक्शन है। इसके बाद थर्ड स्टेप इज दैट यू विल बी टेस्टेड बाय अ नेजल और थ्रोट स्वैब फॉर कोविड 19। किसी अस्पताल में, सरकारी अस्पताल में यह जांच मुफ्त में होती है। आपकी नाक से या फिर आपके गले से छोटी सी रुई के माध्यम से थोड़ा सा सैंपल लिया जाएगा जिसमें आपको बिल्कुल भी कष्ट नहीं होगा, ये पूरी तरह से पेनलेस होता है। स्टेप फोर, यह सैंपल देने के बाद आपको पेशेंटली यू हैव टू वेट फॉर द रिजल्ट। आपको इस रिजल्ट आने में कम से कम 2 से 3 दिन का समय लग सकता है, तो कृपया इस टाइम पे पेशेंटली बिल्कुल बिना चिंता करें रिजल्ट का वेट करें। और इसके बाद पांचवा स्टेप है कि अगर आपको नेगेटिव आता है तो फिर आपको क्या करना है, और अगर पॉजिटिव आए तो आपको क्वारंटाइन कैसा होना है, इस बारे में आपके डॉक्टर से आप विचार विमर्श करें। यह सबसे इंपॉर्टेंट स्लाइड है, प्लीज इस बात का ध्यान रखें कि About 80% of people who recover from this disease without needing any special treatment. 80% मरीज इस बीमारी से जो संक्रमित रहते हैं वो बिना किसी स्पेशल ट्रीटमेंट से सिर्फ घर में आइसोलेट होकर या फिर मामूली सर्दी जुकाम की दवाई लेकर ठीक हो जाते हैं। यह बीमारी बहुत ज़्यादा जानलेवा या बहुत ज़्यादा सीरियस या बहुत ज़्यादा वेंटिलेटर की आवश्यकता रहे इस तरह की बीमारी नहीं रहती है। खासकर जिन लोगों में किसी तरह की कोमॉर्बिडिटीज यानी और जो बीमारी नहीं है, उन लोगों में तो ये पाया गया है कि 95% लोग पूरी तरह से इससे रिकवर हो जाते हैं, और उन्हें इससे रिकवर होने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत या बहुत ज़्यादा दवाइयाँ या बहुत ज़्यादा हॉस्पिटल में स्टे नहीं करना पड़ता। तो प्लीज़ ये बीमारी से घबराएं नहीं, इसके बारे में जागरूक बने औरों को भी जागरूक करें। अब स्टैट्स अबाउट कोरोना वायरस। इस कोरोना वायरस के बारे में नंबर्स यानी मैथमेटिक्स या फिर जो दुनिया भर की स्टैटिस्टिक्स है वो क्या कहती हैं? यह चार्ट बताता है कि नंबर के हिसाब से और एज के हिसाब से चाइना में कितने लोगों इससे इन्फेक्ट हुए और कितने लोग इसकी वजह से जान गई। तो जैसा कि आप इस स्लाइड में देख सकते हैं, जब चाइना में ये शुरू हुआ लगभग 1 जनवरी के आसपास, जब इन्होंने इसको मैप करना चालू किया, उस समय इनका जो रीजन में कन्फर्म केसेस थे वो लगभग 20-25% के अराउंड थे, जबकि इन्होंने बहुत मुख्य तौर पे संक्रमण से आइसोलेशन किया, सिटीज लॉकडाउन कर दी, सारे जितने भी इवेंट्स होते हैं सब कैंसिल करे, और उन्होंने धीरे धीरे इस पे विजय प्राप्त करी। लगभग विजय प्राप्त करने में इनको 1.5 से 2 महीने का समय लगा, पर इन्होंने ये अचीव किया है कि इनके पास आज की तारीख में एक भी नया केस पाया नहीं गया है। जो भी केस है वो बाहर से आए हुए केस हैं।
सिमिलरली ये दूसरे ग्राफ में यू कैन सी दैट द एज ग्रुप दैट इज मोस्ट हेविली इफेक्टेड बाय कोरोना वायरस बिलोंग्स टू 80 प्लस इयर्स in whom the mortality ranges from 15% to 20%. But as we go from 70 years to 60 years to 50 years to 40 years, we see that the mortality progressively decreases. These people have a very low mortality as compared to many grave and serious diseases like malaria or tuberculosis. So only people who are more than 60 years of age or who have some other comorbidities like diabetes, cancer patient, chemotherapy patient, or those who are on long-term immunosuppressives, they have something to worry for this disease. But otherwise, if a person is less than 60 years of age and a healthy person, he may not have a very severe disease and his chance to die from this disease are extremely less. This has just some numerical data to show the seriousness of this disease. This disease is highly infective. It spreads very commonly, but this is not a very serious disease. It doesn't cause very serious symptoms. All around the world, there are now 3 million people who have been, more than 3.5 million people who have been affected by coronavirus. And we have lost around 2,45,000 people due to this virus, which is still a very less number. And if we go through if you break this number into age groups, we will find that those people whom I just discussed who are at high risk are the major cause of death from this disease. It is not causing death among the people who are healthy and who are less than 60 years of age. This is a map that shows that this is truly a pandemic. ये पूरी विश्व में संक्रमण करने वाला रोग है. कोई एक देश या कोई एक continent या दो continent इसको रोक नहीं पाए. इसने पूरे विश्व को अपने कब्जे में किया है. और जो developed countries है, developing countries है, under developed countries है, इसके बीच में कोई भेदभाव नहीं है. चाहे वो यूनाइटेड स्टेट्स या फिर यूरोप जैसे शक्तिशाली देश हो, या फिर अफ्रीका जैसे अंडर डेवलप्ड देश हो, या फिर इंडिया जैसे डेवलपिंग देश हो, पूरे विश्व में इस चीज वजह से केस मिल रहे हैं, मिलते जा रहे हैं और लोग अपनी जान गंवाते जा रहे हैं. तो इस बीमारी के बारे में जागरूक होना और इसके बारे में जानकारी रखना अत्यंत आवश्यक है. बट इससे घबराने की और इसकी वजह से ज्यादा इम्पेशेंट होने की या फिर डर जाने की कोई ज्यादा वजह नहीं दिखती है. यह वो 11 कंट्रीज हैं जिसमें सबसे हाईएस्ट नंबर ऑफ केसेस है. यू कैन सी दैट दिस लिस्ट इज लेड बाय यूनाइटेड स्टेट्स इन विच नाउ मोर देन 1 मिलियन पीपल हैव बीन अफेक्टेड एंड द डेथ्स हैव क्रॉस्ड नाउ 60,000. अदर देन दैट स्पेन, इटली, यूके, फ्रांस, जर्मनी, दे आर स्लोली रीचिंग द प्लेटू एंड दे आर स्लोली नाउ सीइंग द डिक्रीजिंग केसेस एंड दे हैव स्लोली ओपनड अप देयर इकोनॉमी एंड देयर टाउन बिकॉज द नंबर ऑफ केसेस आर नाउ डिक्रीजिंग और हैव रीच्ड टू अ प्लेटू फेज. Now, how can you prevent coronavirus? COVID-19 से बचने के क्या उपाय हैं? Please ध्यान रखिए कि antibiotics do not work against coronavirus. अगर आपको मामूली सर्दी खांसी है या shortness of breath है तो normal antibiotic जैसे azithromycin, levofloxacin, amoxicillin या augmentin जैसी दवाइयाँ coronavirus पर affect नहीं करती. चूंकि यह एक virus है, यह बीमारी mostly bacteria के लिए बनी है, इसलिए unnecessary antibiotic का exposure ना लें. इस वजह से आपकी immunity down होती है और इस वजह से आपको संक्रमण होने की आवश्यकता की चांस और ज्यादा बढ़ जाते हैं. तो प्लीज डू नॉट टेक अननेसेसरी एंटीबायोटिक्स फॉर कोरोना वायरस. हाउ टू प्रोटेक्ट योरसेल्फ एंड प्रिवेंट द स्प्रेड ऑफ द डिजीज, यानी खुद तो कैसे बचाएं और दूसरों को भी ये स्प्रेड होने से कैसे बचाएं. इसके 6 मुख्य प्रकार हैं. देयर आर 6 मेन मेथड्स बाय व्हिच यू कैन प्रोटेक्ट योरसेल्फ. फर्स्ट, रेगुलरली वॉश योर हैंड्स विथ एन अल्कोहल बेस्ड सैनिटाइजर और विथ सोप एंड वाटर. सिर्फ सैनिटाइजर का उपयोग करें यही जरूरी नहीं है. साबुन या पानी से 20 मिनट तक आपको हाथ धोने हैं जिससे आपसे कोरोना वायरस साफ हो सकता है. एक डिस्टेंस ऑफ एटलीस्ट 1 मीटर बिटवीन योर सेल्फ एंड एनी वन हु कफ्स और स्नीजेस. अगर आपके आसपास किसी को सर्दी खांसी है या जो छींक रहा है या खांस रहा है तो उससे कृपया 1 मीटर का डिस्टेंस रखें. थर्ड, ट्राई योर बेस्ट नॉट टू टच योर आईज, योर नोज और योर माउथ. जितना कम से कम हो अपने चेहरे से, अपनी नाक से और अपने मुंह या आंख को टच करने से बचें. फोर्थ, कवर योर माउथ एंड योर नोज विथ योर बेंट एल्बो और अ टिश्यू वाइल कफिंग. जब भी आपको खांसी आए या फिर आपको सर्दी जैसा लगे तो हमेशा एक टिश्यू में खांसिए. कभी भी अपना जो कफ है वो कोशिश करें कि आपकी जो बाह है उसको फोल्ड करके
इस तरह से आपको ठांसना है, क्योंकि ये वाला हिस्सा मुख्यतः आपके चेहरे पे आप कभी नहीं लगाएंगे। अगर आप आपके हाथ पे या फिर आपके पाम पे छींकते हैं या खांसते हैं तो बहुत हाई चांस है कि कभी ना कभी आप उसको अपने चेहरे पे जरूर लगाएंगे और खुद को संक्रमित करेंगे। चौथा, कभी भी आपको डिफिकल्टी ब्रीदिंग या हाई फीवर हो, यानी द सिम्टम्स दैट वी जस्ट डिस्कस्ड, इफ यू आर सफरिंग फ्रॉम एनी सिम्टम प्लीज डू नॉट पैनिक, कृपया करके उससे घबराए नहीं, एक उचित सलाह लें और उचित इलाज लें ताकि आप खुद भी अपना प्रोटेक्शन कर पाएं और दूसरों को भी बीमारी जो आपके करीब रहते हैं, जो आपके लव्ड वंस हैं, उनको बीमारी आपसे ना लगे। और सबसे अंत में, नेशनल और लोकल हेल्थ अथॉरिटीज की गाइडलाइन जो समय समय पर पब्लिश हो रही है उनकी तरफ से आप ध्यान दीजिए और उनका आप डायरेक्शन फॉलो कीजिए। एक बात मैं कहना चाहूंगा कि सोप एंड वाटर से आप हाथ अगर 20 सेकेंड तक भी, जिस हिसाब से आपको एक 6 स्टेप्स वाइज उसका बताया जाएगा, ऐसे कई वीडियोस अवेलेबल हैं यूट्यूब पे, समय की कमी की वजह से मैं उसकी डिटेल में नहीं जाऊंगा, बट आप वो वीडियोस देखें कि कैसे हाथ धोने का सही तरीका क्या है, उसके 6 स्टेप में से आपको कैसे करना है, और 20 सेकेंड पूरे आपके हाथ आप अगर धोते हैं तो आप काफी हद तक कोरोना वायरस पे कंट्रोल कर सकते हैं। Now, protection measures for people that are in or visited infected areas. जो लोग उस एरिया में रहते हैं जहाँ पे संक्रमण है या फिर उस इलाके से आए हैं जहाँ पे संक्रमण है, उनको अपना बचाव कैसे करना है। First, stay home if you do not feel well, even if you feel mild symptoms such as headache, slight fever and a runny nose. आपको घर पे ही रहना है जब तक बहुत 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 आवश्यक काम नहीं हो, कृपया करके बाहर न जाएं। अगर आपको माइल्ड सिम्टम्स हैं तो भी आप बाहर न जाएं, कोशिश करें घर पे ही आप सेल्फ क्वारंटाइन हो जाएं ताकि इस बीमारी को फैलने से आप बचा पाए। सेकेंड, इफ यू नीड टू गो आउट, अगर बहुत जरूरी काम है यानी आपको खाना लेना है या कुछ एसेंशियल आइटम लेना है, ऑलवेज वेयर अ मास्क टू मिनिमाइज द रिस्क ऑफ इन्फेक्टिंग अदर्स। हमेशा एक मास्क पहन के बाहर जाइए, कोशिश करें कि जितने भी समय आप बाहर हैं उतने समय आपने मास्क बिना किसी ब्रेक के पहना हुआ हो और फिर ये मास्क आपने ठीक से सैनिटाइज करने के लिए रखा हो। थर्ड, इफ यू हैव डिफिकल्टी ब्रीदिंग और हाई फीवर, सीक मेडिकल एडवाइस। ये वही बात है जो मैं बार बार बोल रहा हूँ, अगर आपको जरा से भी सिम्टम ऐसे लगते हैं कृपया उसे इग्नोर ना करें, जल्द से जल्द इलाज लें, क्योंकि जितना जल्दी हम इलाज शुरू करेंगे उतनी रिकवरी के चांस बेहतर रहेंगे। और फोर्थ, कॉल योर प्रोवाइडर एंड इन्फॉर्म देम ऑफ एनी रिसेंट ट्रेवल स्पेशली टू कंट्रीज विद रिपोर्टेड केसेस। अगर आप उन कंट्रीज में या उस इलाके में से आ रहे हैं जहां पर कोरोना वायरस फैला हुआ है तो अपने शहर या अपने देश के जितने भी हेल्पलाइन नंबर हैं उनको फोन करके उनको इन्फॉर्म जरूर करें ताकि आपकी प्रॉपर ट्रैकिंग हो पाए। जस्ट एक छोटी सी स्लाइड की मास्क कैसे यूज करते हैं। Before wearing a mask, wash your hands with an alcohol-based disinfectant and soap and water. Mask पहनने के पहले अपना हाथ एक sanitizer से या फिर soap और water से 20 सेकेंड तक धोएं. Cover your mouth and nose with the mask and make sure the mask is firmly pressed against your face. अपना mouth और nose, यानी आपका पूरा इतना हिस्सा जो है mask से cover होना चाहिए और mask बिल्कुल भी ढीला नहीं होना चाहिए जहां से साइड में से आपको संक्रमण होने का खतरा रहे। आपकी नाक और माउथ के जो दोनों तरफ है उस तरफ ये मास्क बिल्कुल टाइट होना चाहिए, एक आपको फील आनी चाहिए कि वो आपकी आपके माउथ पे बहुत टाइटली प्रेस्ड है। डू नॉट टच द मास्क वाइल यू आर वेयरिंग इट, इफ यू डू वॉश योर हैंड्स विथ एन अल्कोहल बेस्ड डिसइंफेक्टेंट और विथ सोप एंड वाटर। कहीं भी आपने अगर हाथ कहीं सरफेस पे लगाया है या फिर आपने आपका मास्क टच कर लिया है तो इमीडिएटली तुरंत आपके हाथ फिर से अल्कोहल बेस्ड डिसइंफेक्टेंट से या फिर साबुन और वाटर से 20 सेकेंड तक धोएं। रिप्लेस द मास्क एज सून एज इट गेट वेट एंड डू नॉट रीयूज डिस्पोजेबल मास्क। जो डिस्पोजेबल मास्क है उन्हें वापस से यूज नहीं करें और अगर मास्क गीला हो गया है तो फिर उसे बिल्कुल यूज ना करें। Remove the mask from behind, do not touch its front side, throw it away in a closed container and then wash your hands with an alcohol based sanitizer or soap and water. अपने से मास्क को आपको पीछे से उसके जहाँ पे वो व्हाइट कलर के धागे रहते हैं वहां से उठाएं, कभी भी मास्क को यहाँ से टच करके निकालने की कोशिश न करें और तुरंत इसको एक क्लोज कंटेनर में पैक करके इसको डिस्पोज करें, कभी भी ऐसे कहीं भी डाल न दें और इसको हटाने के बाद भी फिर से अपने हाथ एक अल्कोहल बेस्ड सैनिटाइजर से या फिर सोप एंड वाटर से धोएं। एक मैं बताना चाहूंगा, आरोग्य सेतु ऐप जो भारत सरकार ने लॉन्च किया है, इट इज अ कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग ऐप फॉर कोरोना वायरस पेशेंट।
This app uses Bluetooth to keep a record of mobile devices that come in contact with each other. And if a user tests positive for coronavirus, the app will alert all devices the patient's phone came in contact with. यह app आपके फोन में अत्यंत आवश्यक रूप से इंस्टॉल्ड होनी चाहिए. हम सभी डॉक्टर्स के लिए ये कंपलसरी है. जो लोग आईटी इंडस्ट्री में काम करते हैं, जो सरकारी विभाग में हैं, उन सबके लिए कंपलसरी ऐप है. और पर्सनल एक्सपीरियंस से मैं आपको बताता हूँ कि ये ऐप बहुत ही अच्छी ऐप है. इसमें है ये रहता है कि आप ब्लूटूथ हमेशा आपका ऑन रखें, आपका इंटरनेट हमेशा ऑन रखें, और जितने भी लोगों से आप कॉन्टैक्ट में आते हैं उन सबके, जिन लोगों में आरोग्य सेतु ऐप है उन सबको यह अलर्ट करती है कि आपका चांस कितना है इससे संक्रमण होने का, आप कितने लोगों के संपर्क में आए हैं, और आपको अलर्ट्स आते हैं कि आपको इन लोगों से दूर रहना चाहिए, आपको ब्रेक लेना चाहिए, आपको आपका ध्यान रखना चाहिए, और कितने आपको चांस है संक्रमण होने का, वो परसेंटेज इसमें आता है जो आपको एक बहुत ही रियलिस्टिक प्रिकॉशन देता है कि आपको अब और बाहर नहीं रहना चाहिए और लोगों के कॉन्टैक्ट में नहीं आना चाहिए. तो मेरा आपसे यह एक बहुत ही विनम्र निवेदन है कि कृपया ये ऐप आप 100% आपके मोबाइल में अपलोड करें और इस ऐप का यूज करें. बहुत बहुत धन्यवाद इतना पेशेंटली ये प्रोमिनर सुनने के लिए. आशा करता हूँ आपको ये पसंद आएगा. बहुत बहुत धन्यवाद. सो ऑल द स्टूडेंट्स आर अंडरस्टैंड द व्हाट द कोविड 19 एंड व्हाट द सिम्टम्स ऑफ कोविड 19 एंड हाउ टू प्रिवेंशन ऑफ दिस कोविड 19. सो आई एम रियली थैंक्स द बिहाफ ऑफ द कंप्यूटर साइंस डिपार्टमेंट Dr. Harsha Shah gives some time for this presentations of COVID-19 for our students. Thank you very much.